लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। फिर सक्रिय हुआ मानसून, 27 से यूपी समेत इन राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी। इस समय मानसून के कमजोर हो जाने से देश के अधिकांश हिस्सों में भीषण गर्मी का कहर जारी है। कुछ स्थानों पर तो पारा 48 से 50 डिग्री तक भी पहुंच गया था, लेकिन अब आपको इस भीषण गर्मी से राहत मिलने वाली है। करीब 12 दिनों तक कमजोर रहने वाला यह मानसून एक बार फिर सक्रिय हो गया है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार इस सक्रिय मानसून के कारण यूपी समेत उत्तर पश्चिमी भारत में 27 से भारी बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार मानसून 29 जून तक प्रदेश में पहुंच जाएगा और इस दौरान भारी बारिश भी हो सकती है। शनिवार को प्रदेश का पूरा हिस्सा भीषण गर्मी की चपेट में रहा। देर शाम तक गर्म पछुआ हवाएं चलती रहीं। प्रदेश में पड़ रही इस भीषण गर्मी से जनजीवन बेहाल हो चुका है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के अंदर प्रदेश के कुछ हिस्सों में गरज चमक के साथ आंधी आने और छिटपुट बारिश होने की संभावना जताई है। शनिवार को आगरा प्रदेश का सबसे गर्म स्थान रहा, जहां तापमान 45.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इस दौरान कुछ जगहों पर छिटपुट बारिश भी हुई, लेकिन गर्मी का कहर जारी है। 27 तक मानसून के प्रदेश में प्रवेश कर लेने पर ही इस भीषण गर्मी से निजात मिल सकती है।